नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नेहा जोशी और आपका स्वागत है डॉक्टर नेहा जोशी केयर क्लिनिक में। आज संडे स्पेशल क्लिनिक में मैं आपके सारे हेल्थ इश्यूज से रिलेटेड जितने भी आपने सवाल पूछे उन सारे सवालों का जवाब दूंगी। यदि आपका कोई सवाल है तो प्लीज उसे #माई क्वेश्चन लिखकर जरूर कमेंट करिए। चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं आपके सवालों के बारे में। पहला सवाल है मकसूद खालिद जी का। मकसूद खालिद जी ने सवाल किया है #माई क्वेश्चन। डियर मैम, मेरी एज 33 ईयर है। मेरी शादी अभी तक नहीं हुई है। मेरा सवाल है कि मुझे इरेक्शन में थोड़ी कमजोरी आ गई है। मीन्स इरेक्शन काफी देर से होता है। प्लीज इरेक्शन को ठीक करने के लिए कोई उपाय बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए मकसूद खालिद जी, मैं आपके लिए और सभी लोगों के लिए, बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं इरेक्शन से रिलेटेड, आपके लिए मेरी सिर्फ एक ही एडवाइस है कि आपके शरीर में जितनी प्रॉब्लम होती है, स्पेशली सेक्सुअल प्रॉब्लम जो होती हैं, उसमें से 90% कॉज जो होता है वो हमेशा साइकोलॉजिकल होता है। मात्र 10% टाइम ऐसा होता है कि आपके साथ कोई वास्तव में प्रॉब्लम है, यानी कि आपको लिवर की कोई समस्या है या आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन से रिलेटेड कोई समस्या है। 90% ऑफ टाइम ये आपकी बॉडी में या आपके दिमाग में एंजाइटी, डिप्रेशन, टेंशन के कारण होता है। तो पहली चीज तो इन सारी चीजों को दूर करने के लिए आपको वही हेल्थ टिप जो मैं बार बार आपको देती हूँ वही आपको करना है। पहली चीज, आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी है। दूसरी चीज, हाई न्यूट्रिशन डाइट लेनी है। तीसरी चीज, जितने भी आपके गलत फ्रेंड या आपकी गलत आदतें हैं जो आपको गलत चीजों में इन्वॉल्व करते हैं, जैसे पॉर्न मूवीज देखना, पॉर्न जोक्स करना, लड़कियों को लेके बुरे कमेंट करना, उनसे रिलेटेड फालतू की बातें करना, ये सारी चीजें आपको छोड़नी पड़ेंगी। अगर आप ये तीनों स्टेप फॉलो करते हैं तो फिर आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली ठीक हो जाती है। अगर आप रनिंग, जॉगिंग करते हैं तो हमारी बॉडी से जितने भी टॉक्सिन होते हैं वो शरीर से स्वेटिंग के थ्रू बाहर निकल जाते हैं। बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल है, न्यूट्रिशन का लेवल है, ब्लड सर्कुलेशन का लेवल इंप्रूव होता है। तो ये सारी प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली दूर हो जाती है। इसके बाद आप योगासन जरूर ट्राई करिए क्योंकि ये सेक्सुअल हेल्थ के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। आई होप मेरा सजेशन आपको पसंद आया हो। प्लीज ये सारी चीजें करिए, टेंशन मत लीजिए। हो सके तो मेडिटेशन भी ट्राई करिए और डिप्रेशन या एंग्जाइटी का अगर आपको कोई इशू है तो प्लीज उसे सॉल्व करने की कोशिश करिए। अगला सवाल है अ, मादिना सलाउद्दीन का। डॉक्टर, मुझे 4 साल से टिनिटस है। कान में सीटियां बजने की आवाज से आती रहती है। उसके लिए मुझे कुछ उपाय बताएं। ईएनटी डॉक्टर का इलाज नहीं है। देखिए, कान में जो टिनिटस होता है, इसे एलोपैथी में इसका कोई इलाज नहीं है, वो इसको साइकोलॉजिकल कंडीशन मानते हैं। पर आयुर्वेद में इसको शुद्ध वातज व्याधि बोला गया है। मतलब ये एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज आयुर्वेद में बहुत ही चुटकियों में हो जाता है और एलोपैथी में इसका कोई इलाज नहीं होता। आपको सिर्फ इतना करना है, आप अपने दोनों कानों में तेल जरूर डाला करें। तिल का तेल, तिल के तेल को हल्का सा गुनगुना करके आप अपने दोनों कानों में डालिए। और कर्णपूरण यानी कि कान में कैसे डालते हैं उसका मैंने वीडियो बनाया था, उसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आप प्लीज उस वीडियो को एक बार दोबारा देखिए जिससे आपको उसका प्रोसीजर समझ में आए, किस तरीके से करना है, कौन कौन से प्रिकॉशन रखने हैं। मैं आपको गारंटी दे सकती हूँ कि मात्र 7 दिन के अंदर आपको इस समस्या से समाधान हो जाएगा। इसके साथ में यदि कान में कोई इन्फेक्शन है या फिर कोई और इशू है तो उसके लिए आप लक्ष्मी विलास रस, लक्ष्मी विलास रस टैबलेट फॉर्म में आता है। 2-2 टैबलेट सुबह शाम गर्म पानी के साथ लेना आप सेवन कर दें। साथ में सारीवादी वटी, ये 2 चीजें आपको प्रयोग करनी है, लक्ष्मी विलास रस और सारीवादी वटी। दोनों को आप साथ में प्रयोग कर सकते हैं। 2-2 टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी से प्रयोग करिए। अगला सवाल है संदीप दीप्तिका। #माई क्वेश्चन। मैम, मेरी एज 32 है बट मेरा वेट 45 kg है। सॉरी, 32 नहीं, सॉरी, 23 एज है बट वेट 45 kg है। मैं हॉस्टल में रहता हूँ, ठीक से खाना पीना नहीं हो पाता, इसलिए पतला हो गया हूँ। आप मुझे कैसे बेस्ट उपाय बताएं। देखिए, वेट बढ़ाने के लिए पहली चीज तो हॉस्टल में रहते हैं, ये कोई अ, बहाना ही हुआ, कोई रीजन तो बिल्कुल नहीं हुआ। जैसे आप हॉस्टल में रहते हैं तो डेफिनेटली आपको दिन में 3 बार तो खाना मिलेगा। आपको नाश्ता अच्छा मिल रहा होगा, लंच मिल रहा होगा, डिनर मिल रहा होगा। हाँ, उनकी क्वालिटी जरूर थोड़ी सी खराब होती है। मैं भी हॉस्टल में रही हूँ, मुझे पता है कि क्वालिटी में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, लेकिन फूड आपको प्रॉपरली टाइम पे मिलता है। तो दिन में तीनों टाइम अच्छे से खाना खाना आप चालू कर दीजिए। तीनों टाइम जो भी आप खाना खा रहे हैं उसके बाद थोड़ा सा ड्राई फ्रूट जरूर लीजिए। ड्राई फ्रूट में आप कुछ भी यूज कर सकते हैं जो आपको पसंद है, काजू, किशमिश, बादाम वगैरह। दोनों टाइम खाना खाने के बाद या तीनों टाइम, नाश्ता करने के बाद, दोपहर में लंच लेने के बाद, डिनर करने के बाद, आप तीनों टाइम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट लेना चालू करिए। और पर डे अगर आप हो सके तो खोवे की मिठाई लेना चालू करिए।
खोवा वजन बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इससे जल्दी आपका वेट इंक्रीज होता है और खास तौर से इससे वेट ना होल बॉडी का इंक्रीज होता है, आपको तोंद नहीं निकलती, आपका वेट इंक्रीज होता है। एक्सरसाइज जरूर करिए। लोगों की गलत धारणा है कि एक्सरसाइज करने से शरीर कमजोर होता है, पतला होता है, पर ऐसा नहीं है। अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपको खुलकर भूख लगती है, भूख अच्छी लगती है, डाइजेशन अच्छा होता है, तो आपका वेट अपने आप बढ़ेगा। अगला सवाल है अनूप सक्सेना जी का। मैम, आई एम 46 ईयर ऑफ एज, आई वॉज हैविंग सेल्स जॉब, नाउ आई हैव बम्बू स्पाइन बट नाउ मोबिलिटी इज वेरी लो। बम्बू स्पाइन, बम्बू स्पाइन, बम्बू का मतलब क्या है? बांस। बांस कैसा होता है? खड़ा होता है, एक के ऊपर एक जुड़े रहते हैं। बम्बू स्पाइन में जो आपका वर्टिबल कॉलम होता है, रीढ़ की हड्डी होती है, वो भी एक तरीके से फ्यूजन हो जाता है। हमारी जो रीढ़ की हड्डी है उसमें जैसे मान लीजिए ये एक कॉलम हुआ, फिर एक ये कॉलम, फिर एक ये कॉलम, तो इनमें बीच में एक थोड़ा सा गैप होता है। इस गैप से हमारे शरीर के जो न्यूरॉन होते हैं वो शरीर से बाहर निकलते हैं। बम्बू स्पाइन की कंडीशन में या फिर बम्बू स्पाइन जैसी जितनी भी अर्थराइटिस की कंडीशन होती है जिसमें वर्टिबल कॉलम इन्वॉल्व होता है, वहां पर सॉरी, वहां पर ये जो आपस में फ्यूज करने लगते हैं। और जब ये फ्यूज कर जाते हैं तो हमारी वर्टिबल कॉलम का जो मूवमेंट होना चाहिए, वो जैसे आगे झुकते हैं, पीछे झुकते हैं, इधर उधर झुक रहे हैं, ये सारा मूवमेंट काफी रिस्ट्रिक्ट हो जाता है, पेनफुल हो जाता है। बम्बू स्पाइन को दूर करना या किसी भी अर्थराइटिस की कंडीशन को, एलोपैथी में ना हर बीमारी को नया नया नाम करते जाते हैं, आयुर्वेद में बड़ा ही सिंपल तरीके से बताते हैं कि जो पैथोलॉजी आपकी बम्बू स्पाइन में हो गई है, यानी कि आपके लंबर रीजन में हो गई है, सर्वाइकल रीजन में हो गई है, वही पैथोलॉजी आपकी पूरी बॉडी में होती है। तो ये कोई अलग से कोई व्याधि नहीं है, ये बहुत ही एक ही व्याधि की, ऑस्टियोआर्थराइटिस की या फिर हड्डियों से रिलेटेड जो समस्या इसकी प्रॉब्लम है, इसको दूर करने के लिए अगर आप हो सके तो प्लीज आयुर्वेद डॉक्टर से मिलिए, वो आपको बस्ती एडवाइस करेंगे। बस्ती से आपको मैं गारंटी देती हूँ 101% आपको रिजल्ट मिलने वाला है। बस्ती में बहुत सारी मेडिसिन औषधियां रहती हैं, उनके काढ़े बनाकर आपको एनाल रीजन के थ्रू दिए जाते हैं। तो ये थोड़ा सा ऐसा प्रोसीजर है जिसे आप घर पे नहीं कर सकते, इसके लिए आपको पर डे डॉक्टर के पास विजिट करना पड़ेगा। बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं होता है। अलग अलग डॉक्टर पर डे आपको 200 300 से लेके 500 या 1000 रुपए तक का चार्ज लेते हैं, और बहुत सारे डॉक्टर इसको पैकेज में देते हैं क्योंकि बस्ती को एक दिन में नहीं किया जा सकता। ये 20-21 दिन या फिर 30 दिन का एक पूरा प्रोसीजर होता है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, प्लीज एक बार आयुर्वेद डॉक्टर से मिलकर बस्ती प्रोसीजर ट्राई करिए। इसके अलावा आप स्टार्टिंग में कुछ लेना चाहते हैं तो प्लीज महानारायण तेल 5-5 ml दोनों टाइम खाना खाने के बाद आप गर्म पानी से लेना चालू कर दीजिए। साथ में आपको त्रिफला का काढ़ा बनाकर लीजिए। त्रिफला और पुनर्नवा, पुनर्नवा आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा, पुनर्नवा ले लीजिए और त्रिफला ले लीजिए। दोनों का घर पे काढ़ा बनाइए और काढ़ा बनाने के बाद कैस्टर ऑयल 5 ml की मात्रा में उसमें डालकर इसका आपको प्रयोग करिए। आपको विद इन 5 to 10 डेज में काफी ज्यादा आराम मिलेगा। और बाकी आप बस 100% रिलीफ के लिए आपको बस्ती ही ट्राई करना पड़ेगा। ये कभी भी मेडिसिन के थ्रू ठीक नहीं होने वाला। आप कितनी भी मेडिसिन खा लीजिए, चाहे आयुर्वेद डॉक्टर से ले लीजिए, ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन ले लीजिए या फिर कोई झोला छाप डॉक्टर से आप कंसल्ट करके ले लीजिए, ठीक नहीं होगा। आपको बस्ती ही ट्राई करना पड़ेगा। प्लीज इसे ट्राई करिएगा, आपको 101% रिजल्ट मिलेगा। मैं गारंटी दे सकती हूँ, बस्ती करवाइए, 100% आपको फायदा होगा। चलिए अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है प्रवीण कुमार जी का। मैडम जी नमस्कार, आप आईबीएस बाउल सिंड्रोम जो आंतों की बीमारी होती है उसके विषय में एक वीडियो बनाए। डेफिनेटली मैं आईबीएस से रिलेटेड जितने भी टॉपिक होते हैं उनको कवर करूंगी, और अच्छा टॉपिक है, इंटरेस्टिंग है, साथ ही साथ आजकल के समय में हर दूसरे तीसरे व्यक्ति को इस तरीके की समस्या होती है, उस बारे में जरूर डिस्कस करूंगी। चलिए आज के लिए इतना ही। इसके अलावा बहुत सारे लोगों ने मुझे अप्रिशिएट किया है, कुछ लोगों ने 1 2 3 5 मैक्सिममली 10% लोगों ने कुछ अब्यूजिव वर्ड भी यूज किया है, लेकिन उनको इग्नोर करते हुए बाकी जितने अच्छे लोग हैं जिन्होंने मुझे अप्रिशिएट किया है, मेरी तारीफ की है, मेरे काम की तारीफ करी है, उन सभी का आपका धन्यवाद। और इसी तरीके से प्लीज कमेंट करते रहिए। अगर आपका कोई और सवाल है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो प्लीज उसे भी कमेंट करिएगा। और मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज इसे शेयर करिए, मेरा चैनल अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब करिए। ओके बाय बाय, कल मिलते हैं इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में, तब तक प्लीज स्टे हेल्दी एंड बी हैप्पी। गुड बाय।